अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं डेली प्राइस आईटी का यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम 50 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं, बल्कि बिल्ड हमने कर दी हुई है। ये बिल्ड हमने बनाई है अवैस खान के लिए। इनका ताल्लुक गुजरांवाला से है। गुजरांवाला से इन्होंने हमें ऑर्डर किया है। इसमें जो स्पेसिफिकेशन लगी है उसके बारे में आपको बताऊंगा और इनकी प्राइसेस आपको अपडेट करूंगा। इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही के बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें। तो चलते हैं जी इस बिल्ड की तरफ। जो अवैस खान है हमसे बिल्ड करवाई है जी गुजरांवाला से। इसमें स्पेसिफिकेशन सबसे पहले बताता चलो तो इसमें हमने i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर यूज किया है 4590। इसी तरह इसमें हमने मदरबोर्ड यूज किया है Q87। आपको पता है कि असूस का जो हम हर वीडियो में जो 4th जनरेशन वाली उसमें बताते हैं आपको। Q87 हमने मदरबोर्ड यूज किया। 4 रैम स्लॉट जो है वो सपोर्ट करता है। 8 जीबी की रैम आप लगा के इस पे 32 जीबी तक जो है इसको अपग्रेड कर सकते हैं। इसी तरह 6 हार्ड ड्राइव इस पे एक टाइम पे आप लगा सकते हैं। इस तरह i7 4th जनरेशन तक आप इस पे जो है वो प्रोसेसर लगा सकते हैं। बाकी इसमें हमने 8 जीबी रैम यूज की है। 4 जीबी की 2 स्टिक हमने यूज की हैं। 1 to 8 जीबी SSD XR की 3 साल वारंटी के साथ हमने इसके साथ यूज की है। फिर 500 जीबी की हार्ड ड्राइव इसमें हमने यूज की है और 500 वाट की 80+ पावर सप्लाई इसके साथ यूज की है। ब्रांडेड केस है, नॉर्मल केस हमने इसके साथ लगाई है क्योंकि गेमिंग केस जो है वो उनका बजट नहीं था। अगर आप गेमिंग केस लगवाना चाहते हैं तो वो हमारे पास अवेलेबल है, वो भी आपको मिल जाएंगे। इस तरह इसमें जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज किया है वो सफायर का RX 560 4 जीबी ग्राफिक कार्ड यूज किया है। उसकी प्राइस भी अपडेट करूंगा और आपको बताऊंगा कि नेक्स्ट जो इनकी प्राइसेस आ रही हैं उनके बारे में क्या प्रेडिक्शन है, वो भी आपको आज की इस वीडियो में अपडेट करूंगा मैं। तो चलते हैं जी इन कंपोनेंट की प्राइसेस की तरफ। तो सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात करेंगे। i5 4th जनरेशन 4590 हमने प्रोसेसर इसके साथ यूज किया जिसकी मार्केट प्राइस 9500 है, लेकिन हमने 9000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज किया है। इसी तरह इसमें हमने रैम जो यूज की है वो 8 जीबी की 2 स्टिक यूज की है। 1600 मेगाहर्ट्ज हमने रैम यूज की है। इसमें 2 स्टिकें हमने 4 जीबी की जो है वो यूज की है जिसकी मार्केट प्राइस 4500 बनती है, लेकिन हमने 4000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज की है। Q87 मदरबोर्ड जो 4 रैम स्लॉट में हमने मदरबोर्ड इसके साथ यूज किया है। असूस का i7 4th जनरेशन को भी सपोर्ट करता है, लेकिन हमने इसमें i5 4th जनरेशन इसके साथ लगाया है जिसकी मार्केट प्राइस जो है वो 7500 तक है, लेकिन हमने 6500 का इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज किया है। इसी तरह इसमें SSD जो हमने यूज की है XR की 1 to 8 जीबी SSD हमने इस बिल्ड के साथ यूज की है जिसकी मार्केट प्राइस 3500 है। बिल्कुल न्यू में हमने यूज किया है, लेकिन हमने 3000 में इस बिल्ड में लगा के दी है उनको। इसकी 3 साल की वारंटी भी है, वो भी मैंने आपको पहले भी बता दिया है। फिर इसी तरह हमने 500 जीबी की इसमें हार्ड ड्राइव लगाई है। WD की 500 जीबी की जो हार्ड ड्राइव हमने लगाई है 7200 RPM वाली 100% हेल्थ के साथ। इसकी मार्केट प्राइस 2500 है, लेकिन हमने इस बिल्ड के साथ जो है वो 2000 में ऐड की है, यानी कि 2000 रुपए में हमने वो भी इसमें ऐड की है। अब चलते हैं जी पावर सप्लाई की तरफ। जो हमने 80+ पावर सप्लाई इस बिल्ड के साथ यूज की है 500 वॉट की। मार्केट प्राइस आप चेक करें, आजकल इनकी बहुत शॉर्टेज चल रही है पावर सप्लाई की। हम बड़ी मुश्किल से आप लोगों के लिए अरेंज करके इनको लगवाते हैं इस बिल्ड में, लेकिन इसकी जो प्राइस है वो 4000 तक चल रही है, लेकिन हमने 3500 में इस बिल्ड में जो है वो लगा के दी है अवैस खान को। इसमें जो ब्रांडेड केस है, ब्रांडेड केस की प्राइस जो हमने ऐड की है 500 इस बिल्ड के साथ जो है हमने 500 इस ब्रांडेड केस की प्राइस ऐड की है। अब आ जाते हैं जी ग्राफिक कार्ड पे। जो लास्ट पे हम ग्राफिक कार्ड की बात करेंगे RX 560 4 जीबी सफायर का हमने इस बिल्ड के साथ यूज किया है। हमने पुराने रेट पे ही इसको ऐड किया है। जो पुराना रेट था आपको पता है कि हमारे चैनल पे वीडियोस भी पड़ी हैं, पिछले 1 मंथ तक की आप वीडियो चेक कर सकते हैं। ग्राफिक कार्ड की हर वीक हम अपडेट करते हैं। उसमें इसकी प्राइस 22,000 थी, लेकिन हमने हमारे पास स्टॉक पड़ा हुआ था 560 का पुराना ही, हमने इसमें जो है वो 22,000 में ही इसको ऐड किया, यानी कि 22,000 में ही ये ग्राफिक कार्ड लगा के दिया। लेकिन जो अगले रेट इनके आ रहे हैं उसकी प्रेडिक्शन मैं आपको करता चलूं कि डॉलर की प्राइस आपको पता है कि 210 रुपए से एकदम से 230 पे चला गया, लेकिन जो इसकी इंटरबैंक जो है इंटर मार्केट में जो है वो चल रहा है रेट वो 240 से 45 तक चल रहा है, जिसकी वजह से हो सकता है कि इनकी प्राइसेस अगली शिपमेंट में बढ़ जाएं। दूसरे नंबर पे ये कि इनकी जो है वो
इंपोर्ट पे थोड़ा सा बैन हुआ है कुछ चीजों की, जिसकी वजह से ये भी हो सकता है कि इंपोर्ट की असर की वजह से इनमें कोई प्रॉब्लम आए, इसके रेट में इंक्रीज होने का खदशा है। तीसरे नंबर पे ये कि इनकी कस्टम ड्यूटी में भी इंक्रीज आ गया है। जैसे 1 kg जो है हमें तकरीबन 4000 से 4500 तक पड़ता था, अभी वही जो है हमें 6000 तक जो है वो इसकी पर केजी कस्टम पे करना पड़ रहा है। तो इस वजह से इनकी प्राइसेस जो है वो थोड़ी सी मजीद हाई होने का खदशा है, लेकिन हम अपनी वीडियो में आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट कर देंगे। हर ग्राफिक कार्ड के रेट के बारे में बताएंगे कि इनकी प्राइसेस में कितना अप आया है। कोशिश करेंगे हम कि अगर डॉलर की प्राइस यहाँ पे स्टेबल रही तो हम जो रेट अपडेट करेंगे उसी पे हम भी स्टेबल रहेंगे, हमारी प्राइसेस भी स्टेबल रहेंगी उस पे। लेकिन अगर उसमें मजीद इजाफा होने का जैसे खदशा जाहिर किया गया कि 250 तक ये डॉलर जा सकता है, डॉलर प्राइस 250 तक हो सकती है, तो फिर आपको पता है कि इंटर मार्केट में इसकी प्राइस जो है वो 260 से 70 रुपए तक भी जा सकती है, जिसकी वजह से मजीद जो है वो प्राइसेस जो है वो अप हो सकती हैं। एक और चीज आपको अपडेट करता चलूं कि गवर्नमेंट ने जो बैन किया उसमें डेल, HP और इस तरह की ब्रांडेड चीजें हैं उन पे भी उन्होंने जो है वो इम्पोर्ट उनकी बंद कर दी है। अब देखते हैं कितनी देर इम्पोर्ट बंद रहती है। हो सकता है कि ये प्रोसेसर, रैम्स वगैरह की प्राइसेस और जो बाकी एसेसरीज है उनकी प्राइसेस में भी हो सकता है कि प्राइस इंक्रीज हो जाए, लेकिन हमारी कोशिश यही होगी कि आपके लिए सबसे कम रेट लेके आए। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अगर आपको पसंद है ये तो नीचे कमेंट भी करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने से ये फायदा होगा कि नेक्स्ट जो हमारी वीडियोस आती हैं जैसे ग्राफिक कार्ड की प्राइसेस की अपडेट है या ये बिल्ड की अपडेट है वो आप तक जो है वो आसानी से पहुंच जाती है। तो मुझे दें इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।